ज़लज़ले क्यों आते हैं? हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से किसी ने पूछा, ज़लज़ले क्यों आते हैं? तो अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा ने फरमाया, जब औरतें गैर मर्दों के लिए खुशबू इस्तेमाल करें और गैर मुहर्रम मर्दों के सामने नंगी होने में झिझक महसूस ना करें, यानी ज़ना आम हो जाए। जब शराब और मौसीकी आम हो जाए तो ज़लज़ले की तवक्को रखना।